खांसी के लिए आज हम एक नायाब टिप्स लेके आए हैं आपके लिए। इंशाल्लाह खांसी चाहे वो किसी भी प्रकार की हो, हर तरह की खांसी के लिए ये मुफीद है। ठीक है दोस्तों, खांसी इंशाल्लाह अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो ज़रूर ख़त्म हो जाएगी। मैं हूं आपके साथ हकीम मोहम्मद रिजवान। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आज मैं खांसी के लिए जो टिप्स लेके आया हूँ वो एक ख़ास टिप्स है और बिल्कुल आप घर पे कर सकते हैं। किसी मेडिसिन या दवाई की ज़रूरत आपको नहीं पड़ने वाली। तो आपको क्या करना है ये आज मैं बता रहा हूँ। अगर खांसी बच्चों को हो, बड़ों को हो, बूढ़ों को हो तो सबसे पहले आप लेंगे 20 मिलीलीटर अदरक का पानी और 20 मिलीलीटर शहद। आप पहले अदरक को ले लें, अदरक को छेद लें और जब वो छिद जाए तो उसका पानी निचोड़ कर अपने पास रखें। जितना पानी निकले उतना ही आप शहद मिला लें। 20-20 मिलीलीटर ले, दोनों को मिक्स करें। 1 चम्मच से लेके 2 चम्मच तक दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करेंगे। इंशाल्लाह इससे खांसी जैसी ख़तरनाक बीमारी से आप राहत पा सकते हैं बगैर किसी दवाई के। मज़ीद मालूमात के लिए या दवाई मंगवाने के लिए या किसी बीमारी के बारे में जानकारी के लिए दिए गए नंबर पे आप कॉल करें। गठिया, बवासीर, शुगर, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, लिकोरिया, धात, जरियान, मर्दाना कमज़ोरी, टाइमिंग की कमी, इन तमाम अमराज का इलाज हमारे यहाँ देसी जड़ी बूटियों से किया जाता है। आप एक बार सेवा का मौका ज़रूर दे सकते हैं। इंशाल्लाह फिर अगली वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।